आपको पता है कि यूएस के लोग डॉग से इतना प्यार करते हैं, इतना प्यार करते हैं, इतना प्यार करते हैं, क्या बताऊं कितना प्यार करते हैं। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना। यहाँ के लोग डॉग से इतना ज्यादा प्यार करते हैं कि यहाँ पे ना आपको एक फैमिली में इंसानों से ज्यादा डॉग्स नजर आएंगे। और इसी चीज को कंट्रोल में करने के लिए यहाँ की स्टेट गवर्नमेंट को लॉ निकालना पड़ा कि एक पर्टिकुलर घर के अंदर आप इस लिमिट से ज्यादा नंबर ऑफ डॉग्स नहीं रख सकते। जैसे फॉर एग्जाम्पल डैलस टेक्सास में आप एक घर में 4 से 8 ही डॉग्स रख सकते हैं, डिपेंडिंग अपॉन आपका घर कौन सा है, या तो एक प्रॉपर घर है बड़ा सा या फिर एक छोटा सा अपार्टमेंट है। और इतना ही नहीं, जिस कम्युनिटी में आप रहते हैं ना, वो लोग भी अपना लॉ निकाल सकते हैं, रूल लगा सकते हैं कि आप अपने घर में 2 से ज्यादा डॉग नहीं रख सकते। तो ये लिमिट है यहाँ पे डॉग्स के प्यार की। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई और रोचक जानकारी जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।